दोस्तों, जय हिंद। सभी पैरामिलिट्रीज के परिवारों को और एसएससी जीडी के जो सिलेक्ट हुए उनको भी, और जो ना अनफिट करार कर दिए, जो फिट होते हुए उनको भी जो है जय हिंद और सैल्यूट। हम पिछले कई दिनों से देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग 1 फरवरी का जो है बोलते हैं अमित शाह के ऑफिस में हम लोग धरना देंगे। अमित शाह के ऑफिस में आपको कौन पहुंचने देगा? कि ये बकवास टाइप का बात उभर कर सामने आ रही है, इसमें कोई दो राय नहीं। आप ही बताएं कि नॉर्थ ब्लॉक में माननीय गृह मंत्री बैठते हैं अमित शाह जी, उसके ठीक सामने साउथ ब्लॉक प्रधानमंत्री जी का ऑफिस, और वो जॉन जो है लुटियन जॉन रायसीना हिल तक कोई भी किसी को आज तक हिंदुस्तान के अंदर कोई आदमी ने प्रदर्शन नहीं किया नॉर्थ ब्लॉक के सामने। तो फिर ये क्यों अफवाह फैला रहे हैं? 1 फरवरी का क्या मतलब हुआ? जब 24 दिसंबर को प्रधानमंत्री कार्यालय और गृह मंत्री जी और सभी को नोटिस दिया गया, और वो नोटिस पूरे सोशल मीडिया में भी हमने शेयर किए हैं, तो प्लीज़ अफरा तफरी मत फैलाइए और जो डेट निश्चित की गई है उस पे अमल कीजिए। मुझे 1 फरवरी वाले जो जवान हैं उनसे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन ये इस तरह का जो है मुझे जो मेरा हम लोग बराबर पिछले 5-7 साल से आंदोलन कर रहे हैं पैरामिलिट्री इशूज़ को लेकर, इवन राजघाट भी गए, और तो इस तरह की हरकत ठीक नहीं, संदेश भी गलत जाएगा सरकार के। कुछ लोग किसान की बात कर रहे हैं, दूसरे के कंधों पे बंदूक रख के गोली नहीं चलाई जाती मेरे दोस्त। माना कि हम किसान और मजदूर के बेटे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम किसान के उसमें आके और ये इस तरह की अफवाह कई लोग फैला रहे हैं, ये गलत है। मुझे बहुत टेलीफोन आ रहे हैं, मैं कई लोगों की सुन पाया, कईयों के नहीं सुन पाया हूँ, लेकिन ये ठीक नहीं है। और आंदोलन जो होगा अनिश्चितकालीन 5 दिन 7 दिन जो भी चले, अपनी तैयारी करके आइए। कहीं जो है ना वहाँ 50,000 55,000 कैंडिडेट हैं हमारे, जो फिट होते हुए अनफिट, मेडिकल फिट होते हुए अनफिट कर दिए गए। एक ही दिन आइए ना, नज़ारा बदले। आप कोर्ट में जा रहे हैं, जाइए आप, हम कब कह रहे हैं, लेकिन सड़क से जब जंतर मंतर से जब आवाज़ जाएगी तो पूरे संसद तक जाएगी। और आपको और बता दें, कितने लोग हैं जिन्होंने अपने मेंबर पार्लियामेंट को हमने मेमोरेंडम दिया, आपने संसद का सत्र शुरू हो गया, किसने? एक तो बताओ। ये हमारी जिम्मेवारी नहीं है, हमने तो 250 मेंबर पार्लियामेंट को भेज दिया। तो आप अपने सांसद को कहें कि भाई वो हमारी आवाज़ संसद में उठाए, और उनको न्योता दें कि वो 14 फरवरी का किसी भी दल का हो, हमें बीजेपी और कांग्रेस से मतलब नहीं है। कोई भी जो युवाओं की बात करे, सभी मेडिकल फिट युवाओं की बात करे नियुक्ति की, वो सादर आमंत्रित है। मेहरबानी कीजिए, और हुदड़ंगबाजी नहीं होगी, ध्यान रखिएगा। पिछली बार की तरह अगर अपना करियर ख़राब मत करवा लीजिएगा। आप आए हैं दिल्ली, अच्छी बात है, आइए, लेकिन कोई ऐसा काम मत कर दीजिएगा कि आपको वहाँ अरेस्ट की नौबत आ जाए। माहौल ख़राब मत कीजिए। माहौल ख़राब करने के लिए नहीं आ रहे, शांतिपूर्ण प्रदर्शन के लिए, धरना पर बैठने के लिए आ रहे हैं। ये बात ध्यान रखने वाली बात है। मैसेज को शेयर कीजिए अगर हो सके। अगर आपको रणबीर सिंह की द वॉइस ऑफ आवर सैनिक की बात अगर पसंद आए, कोई 1 तारीख कह रहा, कोई 8 तारीख कह रहा, कोई फिर 14 की बात कर रहे हैं, तो फिर दिक्कत क्या है? तेरे को आने कौन देगा? अमित शाह के आगे ऑफिस के आ गए तो कहीं जो है ना सीधे जेल मत चले जाइएगा। सरकार को नोटिस दिया, संज्ञान में है सरकार के, और कोई गारंटी नहीं है
फिर कह दें कि भाई साहब हमारे साथ ये हुआ वो हुआ। बच्चों वाला गेम मत कीजिएगा। सरकार से लड़ना शांतिपूर्ण तरीके से, आवाज़ जाएगी। ठीक है, आइए ना, कितने लोग आएंगे पता लग जाएगा। 55,000 लोग हैं जिनको नियुक्ति नहीं मिली है। टोटल 1,09,000 में से 54,000 को मिला है अभी। कुछ केरला हाई कोर्ट की बदौलत जो है केरला के लोगों को मिला है। उन लोगों के लिए आंदोलन में कोई जगह नहीं जो वहाँ पे जो है उल्टी सीधी बात और ये और वो अफरा तफरी फैलाएंगे। और हम ये कह रहे हैं कि हम किसी पार्टी विशेष से नहीं हैं, हम सरकार के खिलाफ भी नहीं है, लेकिन हम सरकार का ध्यान दिलाने के लिए वहाँ पे जा रहे हैं जंतर मंतर। और हमारा क्या है, ताकि सरकार के संज्ञान में चीज़ें आएँ कि हाँ ज़रूरी है कि जो खाली सीटें हैं तो उनको पहले भरा जाए। और जो लड़के जो सिलेक्ट हो गए हैं, हमने उनको मुबारकबाद क्या दी, सारे के सारे हमारे सर पे आ गई। अरे भाई, जिन लोगों को जो सिलेक्ट हो गए तो उनको मुबारकबाद नहीं बनता क्या? बनता है। और आपका दिन अच्छा जाए। अगर आपको मेरी बात पसंद आए तो ठीक है, और अगर नहीं आए तो अभी मैं क्या करूं? हाँ, मैं इस मैदान से हटूंगा नहीं, क्योंकि कंधों पे जो भार दिया है मैं चाहता हूं कि उस भार को मैं वहां पे उतारूं। और हमारी तमन्ना कोई नहीं है, कुछ नहीं है हमारा किसी साले। आज तक हम लोग जो है ना, इतने दिन हो गए, हम किसी पार्टी विशेष से नहीं है। हम अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी जी के, प्रधानमंत्री जी की शान के खिलाफ भी कोई बात नहीं बोल सकते, ध्यान रखिएगा। क्योंकि हमने सरकार से ही, किसान से क्या हम किसान के बेटे नहीं? क्या हम मजदूर के बेटे नहीं? लेकिन एक ही गंभीर सवाल है, ध्यान रखने वाली बात है दोस्तों, हुदड़ंग नहीं होगा किसी प्रकार का भी। मैं वीरांगनाओं को भी बोलता हूँ कि वो आइए और आराम से आइए और अपना तैयारी करके आइए। जो बोल रहे हैं ना कि हाँ ये इतने दिन होगा वो होगा, देखते हैं कितने लोग नज़र आते हैं, आपको खुद पता लग जाएगा। अगर संख्या बल ज़्यादा नहीं तो आपके ऊपर सोच लीजिएगा कि सरकार के ऊपर प्रेशर नहीं जाएगा। संख्या बल डिजर्व करता है। उनकी सोच को जो इस प्रकार के बार बार जो है ना, वो 14 फरवरी चलो जंतर मंतर का तो होना चाहिए ना भाई। क्या हमने जो है ना, हमने बताइए आपने हमें क्या लेना है? हमें सिर्फ यही है कि युवाओं को नियुक्ति मिले। मैसेज को शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। और कमेंट दीजिए कि आपको क्या हमारी बात पसंद आई, नहीं आई तो मैं क्या कर सकता हूँ। लेकिन ये मैं हनुमान थोड़ी है जो सीना फाड़ के दिखाऊं। शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन होगा, क्लियर कट। कोई जो है ना वहाँ पे इस प्रकार की बकवासबाजी सुनने के लिए नहीं होगा। तो बैठना है। संख्या बल जितना लोग आएंगे, हजारों लोग आए तो गवर्नमेंट हटे। आप दिखाओ ना कितने लोगों ने रिजर्वेशन करवाया, आप डालो। कितने लोगों ने मेमोरेंडम अपने डीसी को दिया, प्रधानमंत्री डीसी डीएम को दें। आप ग्रुप बनाएं, डीसी के यहाँ जाएं, प्रधानमंत्री के नाम लेटर लिखें कि हम अपने, अगर आपने हमें नहीं मांग तो हम शांतिपूर्ण तरीके से जंतर मंतर पे आएंगे। किसने बोला? किसने दिया अभी तक? ये होना चाहिए। हर डिस्ट्रिक्ट से जो है ना लड़के लोग, मैं बॉयज़ और गर्ल्स को जो रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप कोर्ट में जाएं, जहीं भी जाएं, एक मेमोरेंडम प्रधानमंत्री जी के नाम जरूर दें कि साहब आप हमें जो है नियुक्ति दीजिए, अदरवाइज़ हम आपके चरणों में बैठेंगे वहाँ पे जंतर मंतर, ताकि आपको सरकार के संज्ञान को ध्यान दिलाने के लिए। ओके, थैंक यू सो मच। आपको अगर हमारा मैसेज अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।